चलिए सर, आज से कुछ ही दिनों पहले आपको पता होगा तो मैंने आपको एक आवाज़ सुनी थी जो अपनी कार में से आती थी, पिछले साइलेंसर में से मैं आपको बोला भी था कि ये साइलेंसर की आवाज़ है। उस टाइम तो कम आ रही थी, लेकिन अभी वो वाली आवाज़ बढ़ चुकी है। इस जो दिक्कत का मैं पूरी तरीके से सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि किस तरह से अगर आपकी कार में भी ये वाली आवाज़ आते हैं, मैं आपको सुनाई दूंगा थोड़ी देर में, लेकिन आप किस तरह से हल कर सकते हो उसके बारे में बताऊंगा। छोटे मोटे और भी कार बेसिकली अपने मेंटेनेंस से रिलेटेड होने वाला है। तो सबसे पहले मेरी कार सीएनजी में, अगर आप बड़े गौर से देख पा रहे हो तो 1xp करके दिखा दूँ तो देखो सीएनजी में ही, अपने पेट्रोल में नहीं है। पहले सीएनजी में करके दिखाऊंगा किस तरह से आवाज आती है। आवाज़ तो सेम ही आने वाली है, लेकिन थोड़ा बहुत फर्क पड़ जाता है आने में। कभी लेट आती है, कभी जल्दी आ जाती है। पेट्रोल में जल्दी आ जाती है, सेकंड सीएनजी में थोड़ी लेट आती है और कम भी आती है। तो ये मोटा मोटी बातें हो गई। तो अभी हैंड ब्रेक डाउन करके सीट बेल्ट तो हमने पहना ही है। वैसे फर्स्ट गियर में है कार अपनी, और अदर लाइट को बंद कर देते हैं। अब देखना, देखो आ गई होगी अभी तक तो आपको। देखो ये सेकंड गियर में अपनी कार और 40 की स्पीड है। अभी ये हाल तो आपने देख लिया, सीएनजी में है ये वाली हाल। तो अभी मेरे को पेट्रोल में करके दिखाऊंगा। एक सेकंड जहाँ से रुक के वापस से कर ले पेट्रोल में कार अपनी। तो देखो ये चीज़ अपनी आ गई पेट्रोल में। अपनी कार पूरी तरीके से वापस से फर्स्ट गियर, हैंड ब्रेक तो डाउन ही है। तो अभी धीरे से उठा के देखते हैं। इसमें थोड़ी ज़्यादा आवाज़ आएगी कंपेयर टू सीएनजी, तो देखना। देखो थोड़ी जल्दी आवाज आ गई वापस से। अभी तो क्या नहीं आ रही है, लेकिन सुबह सुबह के टाइम जब पूरा सिस्टम ठंडा होता है, यानी कि सारा सिस्टम ठंडा होता है, उस वक्त तो काफी ज्यादा आवाज आती है। लेकिन अभी तो मैं चला के इस हिसाब थोड़ी बहुत कार अपनी गर्म भी हो चुकी है, तो इनके चलते जो आवाज वो थोड़ी कम आ रही है, लेकिन आती है। अभी वो आवाज रेगुलर बेसिस पे आना शुरू हो गई है कि आप जब गियर शिफ्टिंग करते हो, हार्ड एक्सेलरेटर करते हो, तभी वो आवाज आती है। हार्ड एक्सेलरेटर पे तो वो आती है, लेकिन अब नॉर्मल गियर शिफ्टिंग में भी वो आवाज आने लगी है। तो अभी बेसिकली उसका सॉल्यूशन बताऊंगा किस तरह से इसमें आपको तो क्या मैकेनिक ही करता है, लेकिन मैं आपको बता दूंगा कि वो मैकेनिक भाई क्या करते हैं। इसमें बेसिकली आपको पता होगा तो 3 अलग अलग तरह के कैटालिटिक कन्वर्टर आते हैं। पता नहीं क्या बोलते हैं उसको, लेकिन कैटालिटिक कन्वर्टर आते हैं 3 अलग। एक अपना जो सबसे पीछे आता है, और एक बीच में, और एक आगे की तरफ आता है। तो उस हिसाब से उनमें से कौन से कैटालिटिक कन्वर्टर में से आवाज आ रही तो वो फाइंड आउट करके वो चीज़ नहीं डालती है। लेकिन जब मैंने पहली बार जब ये वाली दिक्कत आई थी, तो पूरा का पूरा साइलेंसर ही चेंज करा दिया था। वो पुराने वाला का था, अपनी जो कार जब ली थी तब, और ये वाला साइलेंसर जो अभी लगा है वो नई वाली जो इको आई थी उस वक्त का है। लेकिन अभी तो अब वापस से नए वाले फेस लिफ्ट कह लो, यहाँ पे नेक्स्ट जनरेशन कह लो, वो सब आ चुके हैं। तो उस हिसाब से देखते हैं क्या हो पाता है इसके अंदर। वैसे भी वो अब VS4 का था, VS5 का, और अभी VS6 का साइलेंसर आ गया होगा। तो थोड़ी बहुत चीज़ें ऊपर नीचे हो जाती है, लेकिन एट द एंड तो आपको पता चल ही जाएगा। हाँ जी भाइयों, तो कार अपनी पूरी तरह से रेडी होकर मिल चुकी है शाम के वक्त। अभी मेरे गाड़ी में देख सकते हो तो 5/15 ये 9 तारीख है। ये वाला वीडियो में आज से एक दिन पहले, यानी कि मैंने 7 तारीख को ये वाली कार छोड़ी थी, 8 और आज 9 तारीख हो चुकी है। तो बात करें डिटेल में कि कौन कौन सी चीज़ें इसमें मैंने करवाई है। सही करवाई तो ऐसे भी अपने साइलेंसर वाली दिक्कत थी वो सही करवाई है। बहुत सस्ते में काम हो गया, इतना भी कुछ ज़्यादा नहीं लगा। उससे से एक चीज़ भी मैंने करवाई, इसमें थोड़े क्लच में थोड़ा हार्ड हो गया था, हार्डनेस आ गई थी और आवाज़ भी करा चू करके, तो वो भी मैंने चीज़ें ठीक करवा दी है। वैसे भी कुछ ज़्यादा बड़ा काम नहीं था, इस बार थोड़ी सस्ते में ही निपट गया सारा का सारा काम। बेसिकली अपना साइलेंसर वाला ही बड़ा था, उसके बाद का कोई भी इतना बड़ा खास काम नहीं था। तो बात करते डिटेल में कार के अंदर जाके प्राइसिंग की बात कर रहे थे। लोग 2500 की इसकी बिलिंग है ये मेरे को, तो मेरे को कुछ ज़्यादा नहीं लगी। वैसे भी वो अपने जो साइलेंसर आते हैं 3 अपने कैटालिटिक कन्वर्टर आती है, तो उसमें से कुछ फिटिंग होना या फिर खोलना वो सब लेबर चार्ज लगाए गए उसमें। तो वो सब क्लीनिंग से आगे सब चीज़ें ठीक हो गई। बाद में अपने बात करें इसे क्लच के बारे में, तो वहाँ पे क्लच में थोड़ी बहुत ऑयलिंग कर दी, तो अपने जो अंदर की तरफ से जो आवाज़ आती थी वो भी शांत हो गई है। बाकी दूसरे मैंने बोला था ब्रेक के बारे में, तो ब्रेक का भी सही है, ऐसा कुछ चेंजेस कराना का मेरे को नहीं लगी। पीछे का भी सही निकला है वैसे भी, तो वो चीज़ें सब ठीक ही थी। अगर मैं आपको एक बार के लिए बिल दिखाऊं तो ये रहा इसका बिल, लगभग 2550 की इसका बिलिंग है। इसमें जो पीछे की तरफ जो अपने मीटर में जो चौकड़ी आती है वो उसमें चेंजेस कर दी गई है प्रोपेलर शाफ्ट की, तो वो 550 रुपये की वो है। बाकी सब ने लेबर चार्ज इंक्लूडिंग किया है 1500 रुपये तक के, तो 2050 रुपये अपना उसके मान लो। तो ये मोटा मोटी बातें होगी। इससे जुड़ी हुई कैमरा पता नहीं क्यों आउट ऑफ फोकस हो रहा है बार बार। तो ये बात हो गई इसके रिलेटेड। बाकी बात करें दूसरी चीज़ों के बारे में, तो मैंने आपको पहले ही बता दी कि सब ठीक ही थी सब चीज़ें। थोड़ा बहुत सेटिंग करना था। हाँ, मैंने आपको बता दूँ क्लच वाली दिक्कत के बारे में, तो क्लच वाली दिक्कत तो वैसे आप नहीं कह पाओगे, बस थोड़ा सा ऑयलिंग का काम था, तो वहाँ पे कर दिया गया है। इस तरफ से अगर मैं फ्लैश ऑन करके बताऊँ तो ऑयल गिरा भी है नीचे की तरफ। तो ये सब ऐसे बातें हो गई इसके बारे में। तो यही बस मोटा मोटी बातें थी इसके सर्विसिंग के जुड़े। अभी मैं आपको चला के भी दिखाऊंगा, ऐसे तो नहीं चला जाऊंगा कि आपको चला के नहीं दिखा, विश्वास भी नहीं करो कि वो वाली चीज़ें ठीक हुई कि नहीं हुई। साइलेंसर वाली बेसिकली बात कर रहा हूँ, बाकी तो सब छोटी मोटी ही थी। खैर से बातों को छोड़ते अभी मैं आपको चला के दिखाऊंगा कि किस तरह से इसमें आवाज़ रिसोल्व हुई है या फिर नहीं भी हुई है। तो चलिए।
और एक बार आप सभी लोगों का तहे दिल से धन्यवाद कि अपने चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, तो काफ़ी ज़्यादा खुशी की बात है ये भी। तो आप सभी लोगों के दोनों हाथ जोड़ के धन्यवाद कि आपने इस वाले माइलस्टोन को मेरे को पहुंचा दिया है। हो सकता है कि आप आने वाली वीडियोस में भी ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। खैर से बातों को छोड़ते ये सब अलग मैटर है पूरा का पूरा, लेकिन मैं आपको चला के दिखाता हूँ कि अभी तक आवाज़ रिसोल्व हुई है अभी नहीं भी हुई है। तो चलो फटाफट से। और एक बात, मैंने हेलमेट में थोड़ा बहुत काम करवाया इस वाले हैंड ब्रेक में। पहले ऊपर तक चलाता था, अभी यहाँ पे आके अटक गया था। तो यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे कैसे हो गया मुड़ मुड़ के। तो ऊपर तक चलाता था पूरा पूरा, लेकिन अभी यहाँ तक आके रुक जा रहा है। तो ये भी अच्छी बात होगी। इसमें थोड़ा सेटिंग की काम था, वो सेटिंग ही करवा दिया। अभी पहला गियर निकाल लिया, अपना सीट बेल्ट भी पहना ही है। तो चलो फटाफट से अभी सब कुछ ऑफ कर देंगे। इसे भी मैंने बंद कर दिया और अपना फर्स्ट गियर, हैंड ब्रेक डाउन और चलो। पहले तो इतने में ही आवाज़ आ जाती थी, अभी सेकेंड गियर लगा दिया मैंने और देखो अभी सीएनजी में ही है, अपने कोई भी पेट्रोल में नहीं किया अभी मैंने। देखो थर्ड गियर में 60 के पार चली गई और अपने फोर्थ गियर लगा दिया। कोई भी आवाज़ नहीं है, लेकिन आ जाती थी पहले इतने में। सब चीज़ें रिसोल्व हो चुकी है। तो पेट्रोल में कर लेते हैं आपके सामने। तो ये वाली कार आपने आके पेट्रोल में, और अभी फोर्थ गियर में, अभी फोर्थ गियर में यहाँ से उठाएंगे पेट्रोल में। तो आवाज़ आनी चाहिए। देखो कोई आवाज़ नहीं आ रही है अभी तक। इनफैक्ट एक काम करते हैं, यहाँ पे थोड़ा रुक के वापस से उठाते हैं। पहले जो उठाने में ही आवाज़ आती थी, ऐसे तो कोई आवाज़ बहुत कम आती थी, उठाते वक्त आवाज़ आ जाती थी। तो ये अपने स्टैंड स्टिल होने देते हैं। तो ये कार अपने हो गई स्टैंड स्टिल। तो चलो ये फर्स्ट गियर अपने कार अपनी है पेट्रोल में। अगर हमको 1 स्पीकर पे दिखा दो तो ये हो गई अपनी। और अभी उठाते हैं, देखो कोई आवाज़ नहीं। सेकेंड गियर और स्पीड अपने 40 के पास चली गई। और ये लगा दिया अपना थर्ड गियर और स्पीड भी देखो आप। बाकी तो ये सब कुछ मिले जुले के बातें थी। इस वाली दिक्कत से जुड़ी दिक्कत तो क्या, थोड़ा बहुत सेटिंग ही करना था। और देखते हैं कब तक आवाज़ आती है या फिर नहीं आती है। अभी तो पहले से चेंज करवाने की जरूरत नहीं पड़ी। हो सकता है कि फ्यूचर में कभी सारा से चेंज करने की जरूरत भी पड़ जाए। लेकिन खैर, तो होपफुली आज के डे को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच।